दोस्तों ये है MG कॉमेट। ये एक कॉम्पैक्ट सा इलेक्ट्रिक कार है, सिटी यूज़ के लिए एकदम परफेक्ट है। और ये इस टाइप के की के साथ में आता है, बहुत यूनिक की है। जैसे ही आप पास में आएंगे ये ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाता है। कार में बैठिए और जैसे ही आप कार में एंटर करेंगे आप देखेंगे कि जो AC है ये ऑन हो गया है। डैशबोर्ड पर आपको डिटेल्स दिखना शुरू हो जाएगा एंड ये एक तरह से तैयार है। अब इस कार के अंदर कोई भी ऑन ऑफ का स्विच नहीं है, तो जैसे ही आप एंटर करेंगे ये एक तरह से रेडी है। और ये जो ब्रेक है इसे प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर जो डायल दिया हुआ है इसे यूज़ करके रिवर्स में या फिर ड्राइव मोड में डाल सकते हैं। एंड ऑफ कोर्स जो हैंड ब्रेक है इसे आपको डिसएंगेज करना है और इस तरीके से आप गाड़ी चला सकते हैं। इनकेस अगर आपको गाड़ी को लॉक करना है तो अगेन गाड़ी को स्टॉप कीजिए, हैंड ब्रेक को ऊपर कीजिए और जो गियर है उसे न्यूट्रल में डालिए। उसके बाद में आप सिंपली, क्योंकि इसमें इंजन ऑन ऑफ का स्विच नहीं दिया हुआ है, इसलिए आपको सिर्फ इतना करना है कि गाड़ी के बाहर जाना है, डोर को बंद कीजिए और गाड़ी के पास से चले जाइए, दूर चले जाइए। अगर आप चाहें तो मैनुअली लॉक कर सकते हैं, लेकिन जो कार है ऑटोमेटिकली जब आप काफ़ी दूर चले जाएंगे तो ये लॉक हो जाएगा। ये देखिए।